तो खोलने का तरीका सबसे बेसिक और सिंपल ही है। एयर गन्स को खोलना आपके लिए काफ़ी इजी हो जाता है। एक बोल्ट इधर से खोलना है, दूसरा बोल्ट इधर से, और थर्ड जो मेन बोल्ट है वो इधर से। ये तीनों खोलने के बाद आपका गन ओपन हो जाता है। और फिट करने का भी तरीका वैसा ही है। आप इसको ज्वाइन कीजिए और तीनों स्क्रूज को फिट करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा इसको फिट कैसे करना है और खोलना कैसे है। सो डार्क कलर सफारी 95 काफ़ी प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। ये पीस मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है क्योंकि सिर्फ इसी पीस के अंदर आपको ग्रिपिंग मिल जाती है, हैंड ग्रिप वाली, जो कि बहुत ही अच्छा आपको फील देगी एमिंग प्रैक्टिस के टाइम पे। सो दिस वन इज़ द बेस्ट अमॉन्ग दिस, क्योंकि इट्स कम रेंज के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि बाकी गनों में आपको नहीं मिलते। और कलर कॉम्बिनेशन इसका बहुत ही प्यारा है, प्रेशर भी इसका बहुत ही प्यारा है, बहुत शानदार चीज़ है। सो देख सकते हो आप हमारी गन।